ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਸਾਰੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦਾ ਬਰੌਡਵੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਤੋਂ ਅਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਕੈਨੇਡਾ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨਸ ਨੇ ਬੈਕਲੌਗ ਦੀ ਸਥਿਤੀ ਕੀ ਹੈ ਪ੍ਰੋਸੈਸਿੰਗ ਟਾਈਮ ਕਿੰਨਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦੇ ਡਿਲੇ ਕਿਉਂ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ इन तमाम पॉइंट्स के उपर बिल्कुल लेटैसट कलैरिटी साढ़े अमरजीत सिंह सी बहुत स्वागत है तो मैं चाहूँगा कि ती ची तरह न इस कलैरिटी अगे वाओ सो so, कैनेडा कितना समय लग रहा है रिजल्ट को लेकर प्रोसैसिंग टाइम को लेकर बहुत सारे बच्चों के मन में डाउट्स हैं कन्फ्यूजनस हैं प्रैक्टिकली कितना समय है एम्बेसी के वेबसाइट्स के उपर क्या समय चल रहा है बैकलॉग्स की पिछले दिनों खबर आई है तो उसे लेकर क्या सिचुएशन है तो इस सब के ऊपर मैं आपको क्लियर कर देता हूं बैकलॉग तकरीबन 22 लाख ,00 एप्लीकेशन है टोटल आईआरसीसी के पास जिसमें से 9 लाख अट्ठावन हजार एप्लीकेशन बैकलॉग के अंदर है बैकलॉग का मतलब ये होता है यहाँ पे कि जिन एप्लीकेशन का रिजल्ट समय से नहीं आ सकता या वो अपने समय के हिसाब से नहीं चल रही तो ऐसी फाइल्स तकरीबन साढ़े लाख ,00 के आसपास हैं टोटल फाइल्स 22 लाख ,00 हैं तो तकरीबन 12 से 13 लाख एप्लीकेशन अपने समय से चल रही हैं इसके अंदर पी फाइल्स हैं स्टडी फाइल्स हैं टूरिस्ट फाइल्स हैं एक्सटेंशन फाइल्स हैं कई तरह की एप्लीकेशन्स हैं रिजल्ट समय जो स्टूडेंट्स को लग रहा है अगर उसको आज की डेट में कैलकुलेट किया जाए तो जो स्टडी वीजा है जो हमारी मेजर तीन फील्ड होती हैं स्टडी टूरिस्ट और वर्क परमिट्स सो so स्टडी के अंदर ये जो प्रोसेसिंग टाइम आईआरसीसी की वेबसाइट दिखा रही है प्रेजेंटली इस मंथ में वो फोर वीक्स का समय दिखा रही है और ऑन एन एवरेज अगर हम फ्लोर पे भी देखें तो यस तीन से चार हफ्ते का समय लगता है लेकिन ये समय मैं आपको बता दूं कि आपके बायोमेट्रिक होने के बाद शुरू होता है बायोमेट्रिक सबमिट होने के बाद शुरू होता है बायोमेट्रिक से पहले वाला समय इसमें नहीं गिना जाता तो बायोमेट्रिक के बाद तकरीबन तीन से चार हफ्ते रिजल्ट्स में लग रहे हैं आईआरसीसी के रिकॉर्ड के हिसाब से भी और प्रैक्टिकल सीनारियों के हिसाब से भी इसी तरह से अगर हम टूरिस्ट फाइल्स के ऊपर जाएं तो वहां पर भी जो समय है वो तकरीबन तीन हफ्ते के आसपास चल रहा है प्रेजेंटली जो हम ट्रेंड्स देख रहे हैं और इसी तरह से जो समय वर्क परमिट एप्लीकेशंस में लग रहा है वो तकरीबन तकरीबन तीन महीने से ऊपर का चल रहा है तो वर्क परमिट पोस्टडी स्पाउस वीज़ा जो होते हैं स्टडी ओपन वर्क परमिट्स इन सब के अंदर जो समय है वो तकरीबन तीन से चार महीने पाँच महीने तक भी जा रहा है स्टडीज़ का तकरीबन एक महीने के अंदर अंदर आफ्टर बायोमेट्रिक रिजल्ट आ रहा है और टूरिस्ट वीज़ा का भी जो रिज़ल्ट है वो बीस दिन में, में। अब रिजल्ट नेगेटिव मिल रहे हैं पॉजिटिव मिल रहे हैं ये डिपेंड है प्रोफाइल्स के हिसाब से ओवरऑल सक्सेस रेट आपको पता लग चुका है कैनेडा के अंदर तकरीबन 40 परसेंट के आसपास है तो अगर आपने सही से अपने कोर्स को सिलेक्ट नहीं किया सही क्वालिफिकेशन आपके इंडिया में नहीं है अच्छे फाइनेंस आपने नहीं लगाए सही यूनिवर्सिटी में डिग्री प्रोग्राम में नहीं अप्लाई किया तो वीजा मिलने के चांसेस बहुत ज्यादा कम हो जाते हैं इन चीजों का आपको ध्यान रखना होगा अगर आप कनाडा जाने का अपना सपना ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਸੋ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮੰਨੇ ਪਰਮੰਨੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਵੀਜ਼ਾ ਸਲਾਹਕਾਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਸੀ। ਇਸ ਵਕਤ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਪਰ ਨੰਬਰ ਹੈ। ਇਸ ਨੰਬਰ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤੁਸੀਂ ਪਰਸਨਲ ਅਪਾਇੰਟਮੈਂਟ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤੁਸੀਂ ਟੈਲੀਫੋਨ ਤੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਨੇੜੇ ਦੇ ਦਫ਼ਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤੁਸੀਂ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਜਾਂ ਵੈੱਬਸਾਈਟਸ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਜਾਂ ਆਨਲਾਈਨ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਅਪਾਇੰਟਮੈਂਟ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਪਰ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਨੂੰ ਤਸਦੀਕ ਕਰੋ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਵੀ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਫੈਸਲਾ ਲੈਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਕੋਈ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਹੈ ਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਪੁੱਛੋ ਉਸ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਕਰੋ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ